अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, आज एक बूटी की तलाश में नदी के अंदर आया हूँ। आप मेरी आवाज़ से समझ सकते हैं कि मुझे फ़िलहाल सर्दी हो गई है, खांसी है, और ये एक वायरल बीमारी है जिसने आज उमूमी तौर से हर घर को, बच्चे को, बड़े को, बूढ़े को, नौजवान को, मस्तूरात को पकड़ रखा है। इसका इलाज गांव देहात के लोग कैसे करते हैं? टॉन्सिल्स फूलते हैं, गले के गदूद फूल जाते हैं, उसका इलाज कैसे किया जाता है और कौन सी वो एक बूटी है, वो इंशाअल्लाह मैं आपको बताता हूँ। और उसका इस्तेमाल कैसे करना है, उसको यूज़ कैसे करना है, वो भी बतलाता हूँ। नदी नालों में, पानी के जोहड़ों में, हौज तालाब के किनारे पर ये बूटी बकसरत पाई जाती है। मैं उस बूटी की ज़ियारत आपको करवाने जा रहा हूँ। नाज़रीन, ये देखिए नदी है, ये नदी है। अरे नदी के साइड का हिस्सा है। यहाँ पर आपको इस तरह की मिट्टी में ये चीज़ मिलेगी। ये देखिए, ये है वो। इसमें थोड़े से कांटे होते हैं, मुझे जो अभी फ़िलहाल चुभ रहे हैं, इसे थोड़ा एहतियात से निकालना होगा। इसके लिए मैं एक आध लकड़ी का इंतज़ाम कर लेता हूँ। इस तरह की बूटियाँ हमको जमा करना है, मैं जमा कर लेता हूँ। हमारे यहाँ आम भाषा में इसे भेड़ कहते हैं। आपके इलाके में इसे क्या कहा जाता है बतलाएं, क्योंकि बहुत सारे वो हजरात भी हैं हमारे चैनल को देखने वाले जो जड़ी बूटियों से वाकफियत रखते हैं। नाजरीन, आधे घंटे पौन घंटे की कड़ी मेहनत के बाद इस तरीके से हमने ये बहुत हासिल कर लिया है। अब हम इसको बनाने का तरीका आपको समझाते हैं। तरीके से साफ करके आप किसी लोहे के बर्तन में, ये हमारा तवा है जिसमें रोटी बनाई जाती है, उसमें आप रख दीजिए और अब इसको जला दिया जाएगा। राख बन जाने के बाद उस तरीके से उसे घी में मिला लिया जाए जितनी ज़रूरत हो, और इसे चाट लिया जाए। फौरी तौर से इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी आवाज़ खुल जाएगी, टॉन्सिल्स दब जाएंगे। बच्चों को भी खिला सकते हैं, बड़ों को भी, बूढ़ों को भी, औरतों को भी, कोई नुकसान नहीं है। दोस्तों, हमारी ये काविश आपको कैसी लगी? इसका मज़ा थोड़ा सा नमकीन टाइप में है और फीका फीका है। इससे बिल्कुल आवाज़ खुल जाती है और टॉन्सिल दब जाते हैं, और सर्दी के अंदर भी मुफीद है, इसलिए कि ये अपने अंदर बहुत ही ज़्यादा गर्मी रखती है, गर्म तरह है। और इसके अंदर शामिल किया जाता घी, और घी नहीं दस्तयाब है तो शहद, उससे भी आप में मिलाकर खा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि किसी ज़रूरतमंद का फ़ायदा हो जाए। चलिए, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।